तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एलेक्स सिरप, जो कि ग्लेनमार्क कंपनी से मैन्युफैक्चरिंग होता है। और कंपनी की बात किया ग्लेनमार्क है, और एमआरपी की बात किया जाए तो 129 रुपये एमआरपी है। और ये कफ सिरप है, खांसी में बहुत ही अच्छा काम करता है, ठीक है। और क्या होता है कि खांसी बलगम टाइप का होता है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि ये सिरप बहुत ही अच्छा काम करता है, इसे ट्राई करें, यूज कीजिए। और गला में जैसे कि खराश टाइप का हो जाता है, ठीक है, छिकछिक्की टाइप का आता है, ठीक है, उस हिसाब से आप यहाँ से ये 10 ml सुबह शाम दोपहर 3 टाइम यूज कर सकते हैं। 16+ के लिए है ये, बच्चों के लिए नहीं है, ये 16+ के लिए है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चैनल पर पहली आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।